एक रेगिस्तान में किसान और बंदर ने मिलकर घर बनाने का फैसला किया। बंदर दूर दूर से खाना और पानी लाता और किसान ईंटें उठाकर दीवारें बनाता। कई दिनों की मेहनत के बाद उनका खूबसूरत घर तैयार हो गया। एक दिन दोनों आराम कर रहे थे और अपनी मेहनत पर खुश थे। अचानक तेज बारिश और सैलाब आया और उनका घर पानी में डूब गया। घर को डूबता देखकर बंदर रोने लगा। अगर आपको इनकी मेहनत पर अफसोस हुआ हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।